दोस्तों ये टीवीएस iQube की बैटरी देखिए रिपेयर होने के लिए आई है डीप डिस्चार्जर। ये बगल में ओला की बैटरी रखी हुई है और इधर ये जॉय की बैटरी है। यहाँ ये ओकिनावा की बैटरी है। ये हीरो फोटोन की बैटरी है, ये भी ओकिनावा की बैटरी है। इधर देखिए सर जॉय की बैटरियाँ हैं और इधर सारे ये हमारे सब सेटअप है जिसमें हम बैटरी टेस्ट करते हैं, डायरेक्ट करते हैं, उसके बाद ही रिपेयर का स्टेटस पता चलता है। ये हमारा सिस्टम है जिसमें हम सबका डाटा देखते हैं। ये हमारा ग्रेडिंग मशीन है। इधर भी काफ़ी सारे बैटरीज रखे हुए हैं।